तो दोस्तों प्लेन रोड पर आपने ओला स्कूटर तो बहुत चलाई होगी, बट आज हम ये जो टाइलों वाली सड़क होती है इसके ऊपर आपको ओला चलाकर दिखाते हैं स्पीड में थोड़ी सी, कि ओला से फिर इस रोड पर कि कैसी साउंड आती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम किलोमीटर कर देते हैं यहाँ से, उसके बाद आप आवाज़ सुनना कि कैसी आवाज़ आती है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।